Now, the issue of share and the question is calculation, the amount, calculation of the amount received on allotment. The question is X Limited issued 1 lakh shares of rupees 10 each. The application was rupees 3, allotment was 4 and balance when required. Application was received for 1,40,000 shares and allotment was made in this manner. 80,000 is given 80,000 shares. First category 50,000, 20,000 and 10,000 nil. Rajesh, the holder of 400 shares could not pay allotment. And the question is calculate the amount received on allotment. These kind of questions in the question paper is of around 3 or 4 marks and you have to calculate the amount received on allotment. The question is quite easy. Certain things you have to keep in your mind that first of all, the question is asked amount received on allotment. Allotment is 4 and shares are 1 lakh. First of all, total amount due on allotment is 4 lakh. Then you find out how much amount we carried forward from application because application were received for 1,40,000 share while the shares were 1 lakh. And this question was C. Who were the rejection of shares? 10,000 shares nil. It's been one out of 1,40,000, 10,000 application rejected. The balance application are 1,30,000. It's been the amount, excess amount of application on 30,000 shares, which is 90,000. But one thing you should keep in your mind, how to calculate the amount received on allotments very fast. First of all, total amount, how the solution will be done. Total amount received on allotment, total amount to be received on allotment to be received on allotment 1 lakh shares and 4 rupees allotment, it's a 4 lakh. Now directly how you can find out the carry forward amount. So you see 80,000, 80,000, 50,000, 20,000, these 20,000. What you do, you multiply this 20,000 with the amount of allotment. If you multiply this amount with the allotment amount, you will know the carry forward amount. How much amount we have to adjust on the allotment. So 20,000 shares, allotment 4 rupees, so 80,000 rupees extra amount which we received on application. इसको हम एडजस्ट करेंगे अलॉटमेंट पर. टोटल अमाउंट हमें लेना है 4 लाख और एडजस्ट कितना करना है ये देखना हर एक क्वेश्चन में कि ये कितना है ये क्योंकि इसको तो कोई भी एक्स्ट्रा नहीं मिला ये रिजेक्ट हो गया तो ये इसको कितना मिला 20,000 तो सीधा इससे मल्टीप्लाई करो 80,000 तो 4 लाख हमें लेना है 80,000 हमारे पास ऑलरेडी आ चुका है तो टोटल हमें कितना रिसीव करना है 3,20,000 अलॉटमेंट पर रिसीव करना है. ये सिंपल सोल्यूशन होता है जिसके लिए हम बहुत ज़्यादा टाइम लगाते हैं या बहुत ज्यादा हमें एफर्ट लगाने पड़ते हैं. तो टोटल अमाउंट जो रिसीव करना है वो हमें 4 लाख में से 80,000 माइनस कर दिया 3,20,000. अब ये देखो अलॉटमेंट किसने पे नहीं किया. अलॉटमेंट पे नहीं किया एक आदमी जिसके पास कितने शेयर थे 400 शेयर. फिर कैटेगरी ढूंढो कौन सी कैटेगरी से है. राजेश द होल्डर ऑफ 400 शेयर, इसको हम मान लेते हैं कैटेगरी 1 से. इसको हमने मान लिया कैटेगरी 1 से. तो कैटेगरी 1 कौन सी है. पहली वाली कैटेगरी राजेश ने अलॉटमेंट नहीं दिया तो अलॉटमेंट का अमाउंट है 4 रुपीज. राजेश के पास है 400 शेयर तो इसने 1600 नहीं पे किया. 1600 पे नहीं किया. और कौन सी कैटेगरी में से ये फर्स्ट कैटेगरी में से. इसका मतलब ये फर्स्ट कैटेगरी कौन से जिन्होंने जितने शेयर के लिए अप्लाई किया उनको उतने शेयर मिले. तो यहाँ पर क्या है कोई भी अमाउंट कैरी फॉरवर्ड अमाउंट नहीं है. तो ये अब क्वेश्चन तो बहुत आसान हो गया. केवल राजेश जो था जिसके पास 400 शेयर थे कैटेगरी 1 से हमने उसको माना है उसने अलॉटमेंट पे नहीं किया तो उसने कितना अमाउंट पे नहीं किया 1600. तो यहाँ पर जो टोटल अमाउंट रिसीव करेंगे वो हम करेंगे 3,18,400. जो अमाउंट रिसीव करेंगे वो करेंगे 3,18,400. मैं दोबारा आपको बता देता हूं. सबसे पहले एक स्टेप क्या लो. पहला स्टेप लो कि कितने शेयर हमने इश्यू किए 1 लाख. अलॉटमेंट कितने की है 4 रुपीज की 4 लाख. टोटल हो गया 4 लाख. अब ये देखो अलॉट ये स्टेप से करके ये देखो किसको कम शेयर मिले. जैसे ये है इसको इसका कैरी फॉरवर्ड अमाउंट आएगा. इसको मल्टीप्लाई करो अलॉटमेंट से.
कितना हो गया 80,000, फिर 80,000 को एडजस्ट करो, 4 लाख माइनस 80,000, 3,20,000। अब ये देखो किसने अलॉटमेंट नहीं दिया, 400 वाले ने अलॉटमेंट नहीं दिया, अलॉटमेंट का अमाउंट है 4 रुपीज, 4 रुपीज नहीं दिए, तो 4 × 400 × 4 1600 नहीं दिया, तो टोटल अमाउंट हमें कितना मिला है, स्टेप से कर सकते हैं, 4 लाख माइनस 80,000 माइनस 1600, तो ये आ जाएगा 3,18,400। ये टोटल अमाउंट आ जाएगा जो आप रिसीव करोगे, कैलकुलेट द अमाउंट रिसीव्ड ऑन अलॉटमेंट। जब तक एंट्री ना पूछी जाए, जब तक एक्स्ट्रा वर्क ना पूछा जाए ज्यादा, तो करने की जरूरत नहीं। यहीं पर ये 2-3 मिनट में ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाता है अगर आपने इस स्टेप से करके देख लिया। तो सबसे पहले आप इस टाइप की प्रैक्टिस करोगे, किसने कितना अमाउंट कैरी फॉरवर्ड करना है, तो दिस क्वेश्चन इज ओवर, एंड आई थिंक दैट यू वुड बी एबल टू डू दिस काइंड ऑफ प्रॉब्लम वेरी एफिशिएंटली।